क्या आपको पता है, अगर आप अपने दांतों को बार बार पीसते हैं तो समय के साथ आप उन्हें काफी हद तक घिस सकते हैं। ये इसलिए होता है क्योंकि दांत आपस में रगड़ते समय उनकी सख्त आउटर लेयर टूटने लगती है। इससे नीचे की सॉफ्ट लेयर्स और नर्व्स बाहर आ जाती हैं, जिसकी वजह से दांतों में तेज सेंसिटिविटी और दर्द महसूस होता है। और जब दांत की प्रोटेक्टिव लेयर हट जाती है तो कैविटीज, टूथ डिके और सिवियर जॉ पेन का खतरा और भी बढ़ जाता है।